जय सियाराम। श्री मनोकामना सिद्ध हनुमान जी मंदिर महुआ आज रोज तारीख 13 सप्टेम्बर 2025 रोज बटुक भोजन राखेल है। बटुक भोजन दाता अमदावाद पटेल परिवार राम भरोसे बटुक भोजन करावे छे। अमारी आ चेनल ने तमे लोको शेर करो, सब्सक्राइब करो और फॉलो करो, जेथी करीने अमे आवा नवा बटुक भोजन करावता रहीए। जय श्री राम। जय सियाराम। श्री मनोकामना सिद्ध हनुमान जी मंदिर महुआ आज रोज तारीख 13 सप्टेम्बर 2025 रोज बटुक भोजन राखेल है। बटुक भोजन की प्रसादी में चेवड़ो तथा वडापाव और चटनी राखवामां आवेल छे। बटुक भोजन राम भरोसे राखवामां आवेल छे। बटुक भोजन दाता अमदावादी पटेल परिवार बटुक भोजन करावे छे। जय श्री राम। जय सियाराम। आजनु बटुक भोजन अमदावादना पटेल परिवार तरफथी राम भरोसे। जय सियाराम। हालो बेटा हालो। जय सियाराम। मनोकामना सिद्ध हनुमान जी बापा की कृपा। जय श्री राम। हेलो बापा हेलो। हेलो बापा हेलो मावतर। जय श्री राम। श्री मनोकामना सिद्ध हनुमान जी मंदिर महुआ आज रोज पटेल परिवार तरफथी बटुक भोजन राखवामां आवेल छे। जय सियाराम। हेलो बापा हेलो मावतर। हेलो बापा हेलो राम बोलता जाओ। हेलो हेलो सीताराम बोलता जाओ बापा, प्रसादी लेता जाओ। हेलो छोकरा हेलो लाइन में उभा रहो, लाइन लाइन करो। हेलो सीताराम बोलता जाओ। अमर प्रसादी ने अपने कोई ना नहीं पड़ता। हेलो बेटा। हेलो बेटा हेलो हालता रहो। लाइन लेते हैं अभी हम लेते
ધીમે ધીમે લાઈન લેવાની છે બેટા. ઉપર લઈ નીચે રાખો ભાઈ થોડો. એ ભાઈ બોબર તું ઉપર તો આવી દી. હાલો માવતર હાલો. ટીનકા લાઈન આગે આમ કરો આમને લઈ લે મોબાઈલ આપે ને આમ ચાલુ ચાલુ લે બોલી તો લઈ લે આમને લઈ લે બધા નાગર ને હેલો કઈડું બંધ કોણ કીધું. જય સિયારામ. જય શ્રી રામ. શ્રી મનોકામના સિદ્ધ હનુમાનજી મંદિર મહુવા આજ રોજ તારીખ 13 સપ્ટેમ્બર 2025ના રોજ બટુક ભોજન રાખેલ છે. બટુક ભોજનમાં પ્રસાદીમાં વડાપાવ તથા ચેવડાની પ્રસાદી રાખવામાં આવી છે. બટુક ભોજનના દાતા અમદાવાદથી પટેલ પરિવાર રામ ભરોસે બટુક ભોજન કરાવે છે. જય શ્રી રામ.